यहाँ ये दोनों मिठाई में इंजेक्शन से नींद की दवा मिला देते हैं और फिर इस बस में चढ़ जाते हैं। तभी बस में बैठा लड़का कहता है, आज तो बस में नया शादी वाला जोड़ा आया है। तभी पास में बैठा लड़का कहता है, अरे अब ये भी बेचारा फंस गया है। तो पीछे वाला आदमी कहता है, बेटा उल्टी गिनती चालू कर दे, तेरे बुरे दिन चालू हो गए हैं। तो दूल्हा कहता है, अरे ये सब आप कैसी बात कर रहे हो, मैंने इनसे लव मैरिज की है और मैं तो आप लोगों के लिए शादी की मिठाई भी लाया हूँ। तभी ये लोग खुश हो जाते हैं। तो ये लड़का एक एक करके सभी बस में बैठे लोगों को मिठाई खिला देता है। तब दूल्हा कहता है, नशे का असर अब होने वाला है। फिर ये दोनों पीछे जाके बैठ जाते हैं। तभी ये सब नींद वाले इंजेक्शन के असर से सो जाते हैं। लेकिन अब जो दूल्हे ने किया उससे पहले राम का नाम लेकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर दोनों सारे लोगों के पर्स और कीमती सामान चुरा के भाग जाते हैं।